फ्रेंड्स, मैं हूं पूजा। बेबी सेंटर चैनल मॉम इन इंडिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपके बच्चे 1 साल से कम उम्र के हैं तो उन्हें रोजाना विटामिन डी का डोज देना ना भूलिए और साथ ही 1 साल से कम उम्र के बच्चों को किन्हीं भी 3 महीनों में आयरन का डोज देना भी ना भूलिए। चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। आज का टॉपिक है कि बच्चों को सर्दी और जुकाम से किस तरीके से आप बचा सकते हैं। कौन सा ऐसा होम रेमेडी है, कौन सा ऐसा घरेलू नुस्खा है जो आप अपनाकर अपने बच्चे को सर्दी जुकाम से बचा सकते हैं और ये नुस्खा अपनाकर आपके बच्चे को दोबारा से सर्दी जुकाम भी ना हो। तो ये नुस्खा जानने के लिए आप मेरी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, वीडियो को बिना स्किप किए। फ्रेंड्स, जैसे कि सर्दी जुकाम होना बच्चों के लिए बहुत ही ज्यादा नॉर्मल है। चाहे सर्दियों के दिन हो चाहे गर्मियों के दिन हो, बच्चों को सर्दी जुकाम कभी भी हो सकता है। बच्चों को सर्दी जुकाम इसलिए हो जाता है क्योंकि जो उनका इम्यून सिस्टम होता है वो स्ट्रांग नहीं होता है उतना जितना कि बड़ों का होता है, तो इसलिए जल्दी से बच्चों को सर्दी जुकाम पकड़ लेता है। तो फ्रेंड्स, इस होम रेमेडी में बात करूं कि बच्चों को सर्दी जुकाम लगने पर क्या दिया जाए, तो इसके लिए जायफल एक जो मसाला होता है ये बहुत ही ज्यादा कारगर होता है बच्चों के सर्दी जुकाम को छूमंतर करने के लिए, दूर करने के लिए। तो आप अपने बच्चे के सर्दी जुकाम होने पर आप अपने बच्चे को जायफल दे सकते हैं। आपका बच्चा अगर 6 महीने से छोटा है तो आप उसे जायफल ना दीजिए, 6 महीने से ऊपर के बच्चे को आप जायफल दे सकते हैं। ये जायफल एक मसाला होता है जो कि जायफल के पेड़ में पाया जाता है। तो अगर आपके बच्चे के सर्दी जुकाम हो गया है तो आपको एक जायफल को लेके इसे सिलबट्टे में अच्छे से पीस लेना है। 1 चम्मच पानी डाल के आप इस जायफल को अच्छे से पीस लीजिए ताकि अच्छे से पिस जाए। तो इसके बाद इसमें 1 चम्मच पानी और मिला दीजिए और इस तरीके से इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसके बाद 1 चम्मच जायफल और पानी के इस मिश्रण को हल्का सा गर्म कर लीजिए और इसके बाद इसे अपने बच्चे को पिला दीजिए। तो इस तरीके से जायफल का ये मिश्रण आप अपने बच्चे को देते हैं तो आपके बच्चे को इससे सर्दी खांसी जुकाम बिल्कुल भी नहीं होता है। तो जब तक आपके बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम है तब तक आप इसे रोजाना 1 चम्मच दीजिए। तो इससे जो है बच्चे की सर्दी खांसी जुकाम एकदम से चली जाती है और दोबारा से बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम नहीं होता है। तो आप इस तरीके से मिश्रण बना के बच्चे को ये दे सकते हैं। 6 महीने से ऊपर के बच्चे को आपको ये देना है और सर्दियों के दिनों में आप चाहे तो इससे अपने बच्चे को रोजाना भी दे सकते हैं। लेकिन गर्मियों के दिनों में अगर आपके बच्चे को सर्दी जुकाम हो गया है तो आप इसे उसी टाइम पे दीजिए जब आपके बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम हुआ है। इसके साथ ही फ्रेंड्स, जायफल का सेवन करने के बहुत ज्यादा फायदे होते हैं। इससे बच्चे का जो पाचन क्रिया है वो दुरुस्त होता है, साथ ही जो है बच्चे का इम्यून सिस्टम भी स्ट्रांग होता है और बड़ों के लिए भी जायफल बहुत ही ज्यादा उपयोगी होता है, बहुत ज्यादा कारगर होता है, बहुत ज्यादा फायदेमंद होता है। इसके साथ ही इसका एक और फायदा है कि अगर आपके बच्चे को रात को नींद कम आती है, बहुत जल्दी जग जाता है और बहुत कम सोता है, तो आप अगर इस तरीके से मिश्रण बना के अपने बच्चे को जायफल 1 चम्मच देते हैं तो इससे आपके बच्चे को अच्छी नींद भी आती है। आप ये रेमेडी जरूर ट्राई करिएगा अपने बच्चों के लिए ताकि आपके बच्चों को सर्दी जुकाम एकदम से ना पकड़े। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिएगा मेरी वीडियो को और मेरे इस चैनल मॉम इन इंडिया को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। टिल देन एंजॉय विद योर लव्ड वंस।